हेलो डियर स्टूडेंट, एसएससी सीएचएसएल 2022 की हम लोग बात करेंगे। प्री का एग्जामिनेशन हो चुका है, मेंस का एग्जामिनेशन आपका होना है। ठीक है। अब इस मेंस के एग्जामिनेशन में टाइपिंग टेस्ट जो डीईओ और एलडीसी के लिए होगा, क्या होगा, क्या दो टेस्ट टाइपिंग टेस्ट देने पड़ेंगे या फिर किस तरीके से एग्जाम होने वाला है, वो सब बातें हम यहाँ पे इस वीडियो में करने वाले हैं। अब जो डाटा आया था, मेन नोटिफिकेशन आया था, उसी के ऊपर बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। ये अगर वीडियो आपको पसंद आया और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो। ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। स्टूडेंट, यहाँ पे आप देखिए कि मॉड्यूल 2 एंड सेक्शन 3 एंड स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट। मॉड्यूल 2 सेक्शन 3 will be include a skill test or typing test. Test in session 2 same on day. Skill test या typing test will be qualifying nature. Error in skill test will be calculated up to 2 decimal places. ठीक है। और स्किल टेस्ट विल बी कंडक्टेड एज पर द फॉलोइंग स्कीम। यानी जिस दिन आपका मेंस का पेपर होगा सीएचएसएल में, मेंस का पेपर, उसी दिन आपका स्किल टेस्ट भी होगा। ठीक है। और टाइपिंग टेस्ट भी होगा। ठीक है। अगर हम बात करें डियर स्टूडेंट, स्किल टेस्ट मैंडेटरी है किसके लिए? डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, यानी डीईओ के लिए मैंडेटरी है। ठीक है। और स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ डीईओ एंड ग्रेड ए का मतलब कैग। ग्रेड ए का मतलब इसका जो है ये स्किल टेस्ट किस में होगा? कैग में। डाटा एंट्री स्पीड 8000 की डिप्रेशन पर आवर ऑन द कंप्यूटर विल बी एडजस्टेड on the basis of correct entry word or key duration per the given passage. The duration of test will be 15 minute. ठीक है। and printed matter in English containing about 2 to 2000 to 22 key duration word will be given each candidate will uh, who would enter the same in the computer. The passage will be entered in the computer may also displays on the computer screen. यानी जो ये स्किल टेस्ट आपका होना है, इस स्किल टेस्ट में आपको दिया गया है कि 8000 कीवर्ड आपको 1 घंटे में टाइप करने होंगे डीईओ के लिए। और ये स्किल टेस्ट प्यारे विद्यार्थियों 15 मिनट का होगा। आपको जो है एक पेज दिया जाएगा जिसमें 2000 से लेके 2200 तक की डिप्रेशन रहेंगे और हर एक कैंडिडेट को ये दिया जाएगा। और आपको क्या करना है, ये सेम चीज़ को कंप्यूटर पर लिखना है और फिर उस कंप्यूटर की एंट्री जो है वो ये बगल में डिस्प्ले होती रहेगी। अब बात आती है कि सर अगर मान लीजिए मुझे एलडीसी, मेरा एलडीसी में हो जाता है और डीईओ दोनों में हो जाता है, तो क्या मुझे 2 टाइपिंग टेस्ट देना पड़ेगा? तो बिल्कुल देना पड़ेगा। डीईओ के लिए प्यारे विद्यार्थियों आपको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा और एलडीसी के लिए आपको टाइपिंग टेस्ट देना पड़ेगा। ठीक है। अगर आपका केवल और केवल सेलेक्शन होता है एलडीसी के लिए तो फिर आप टाइपिंग देंगे, और दोनों के लिए होता है तो आपको दोनों ही देना पड़ेगा। ठीक है भाई। देखो द मीडियम अब क्या है, टाइपिंग टेस्ट विल बी अदर पोस्ट, यानी कि डीईओ यानी डाटा एंट्री ऑपरेटर के बाद जो टाइपिंग टेस्ट जेएससी और एलडीसी के लिए है वो देखो। ये क्या है बच्चे? द चॉइस ऑफ टाइपिंग टेस्ट गिवन इन द कैंडिडेट इन द ऑनलाइन फॉर्म। आपने चॉइस किया है इंग्लिश या फिर हिंदी, आपको ये भरना है। कैंडिडेट ऑप्टिंग द इंग्लिश मीडियम वुड द स्पीड टाइपिंग ऑफ 35 वर्ड पर मिनट। अब देखो, जो आपका स्किल टेस्ट था उसमें जो टाइप करना था वो आपका 8000 की डिप्रेशन टाइप करने थे। ठीक है। 15 मिनट में। लेकिन यहाँ पे जो टाइपिंग टेस्ट है अलग अलग टीओ के अलावा एलडीसी के लिए, इसमें आपको 35 वर्ड पर मिनट टाइप करने हैं और हिंदी मीडियम वालों के लिए 30 वर्ड पर मिनट। ठीक है। और प्यारे विद्यार्थियों कुल मिला के 10,500 की डिप्रेशन 1 घंटे में टाइप करने हैं। ठीक है। किसके? इंग्लिश के। और 9000 की डिप्रेशन जो कि 1 घंटे में टाइप करने हैं हिंदी के। यानी यहाँ पे क्या था बच्चे, ये 8000 की डिप्रेशन 1 घंटे में था और यहाँ पे क्या है, ये है आपके 9000। ठीक है। 9000 यानी 10,500 ये भी है। तो आप समझ गए होंगे कि स्किल टेस्ट और डाटा स्किल टेस्ट हुआ या फिर जो आपका टाइपिंग है उसमें क्या डिफरेंस है। ठीक है बच्चे। और जो टाइपिंग है उसके लिए आपको 10 मिनट मिलेगा, जो कि स्किल टेस्ट जो था उसके लिए 15 मिनट आपको दिया गया था। ठीक है। अब यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा टीयर स्टूडेंट कि एलडीसी और ये डीईओ के लिए जो आपकी पोस्टिंग है या फिर टाइपिंग है जो क्या होने वाली है। अगर आप डीईओ क्वालिफाई करते हैं इसका मतलब आप एलडीसी भी क्वालिफाई करेंगे तो आपको 2 देना पड़ेगा। अगर आप केवल और केवल एलडीसी करते हो तो आपको केवल टाइपिंग देना पड़ेगा। 10,500 की रिप्रेशन 1 घंटे में आपको क्या करना पड़ेगा, टाइप करना पड़ेगा। समझ गया। और बच्चे यहाँ पे आपको 10 मिनट के अलावा जो लोग छूट वाले हैं उनको 5 मिनट एक्स्ट्रा दिया जाएगा, तो ये आप पैराग्राफ में खुद ही पढ़ सकते हो।
तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि टाइपिंग CHSL में कैसे होगी, CGL में कैसे हुई थी, मैंने आपको बताया था। CHSL में टाइपिंग कैसे होगी ये मैंने आपको बता दिया। तो अगर आप चाहते हैं कि अभी आप जुड़ के अनअकैडमी से तैयारी अपनी करने चाहते हैं बहुत बेहतरीन तरीके से, तो डियर स्टूडेंट आपके पास 14 अप्रैल तक का समय है, जहाँ तक कि आपको 50% ऑफ मिल रहा है, प्लस 1 ईयर का एक्सटेंशन मिल रहा है, 1 साल का एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको दी जा रही है। सभी एसएस के एस्पायरेंट इस ऑफर का लाभ उठा के अनअकैडमी से जुड़ सकते हैं PMYT डिस्काउंट कोड यूज़ करके। ये कोड सभी अनअकैडमी के सभी जो कोर्सेस हैं उनके लिए वैलिड है। तो इन लिस्ट में आप आ सकते हैं प्यारे विद्यार्थियों। यहाँ पे CGL 2023 के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं, CHSL 2023 के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। आपको नोटबुक प्रोवाइड किया जाएगा जो कि PDF फॉर्म में भी होगा, प्लस बुक के फॉर्म में भी होगा। तो आप यहाँ पे जुड़ के अपनी तैयारी जो है डियर स्टूडेंट बहुत बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। PMYT कोड SSC ही नहीं बल्कि UPSC, बैंक, CDS, NDA स्टेट, PC, UGC नेट, IIT नीट सबके लिए वैलिड कोड है। तो आप इसका यूज़ करके अनअकैडमी ज्वाइन करिए, अनअकैडमी प्लस से अपनी तैयारी करते रहिए। थैंक यू सो मच।